गाइस जब हम राइड से आए तो ना एक प्रॉब्लम मेरे को इंजन में कल फेस हुई। कल ये चेन टेंशनर होता है। सो व्हाट इज अप गाइस, दिस इज कुणाल एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो भाई लास्ट ब्लॉग तो तुम लोग देखी होगी, हम धनौल्टी गए थे, लेकिन उसके बाद एक हो गई छोटी सी प्रॉब्लम। धनौल्टी के कनातल गए थे, सकंडा देवी, एक प्रॉब्लम हो गई। तो अभी हम फटाफट नीचे चलते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा लेट चल रहे हैं। अभी हम नीचे चलते हैं, मैं तुम्हें दिखाता हूँ बाइक में क्या प्रॉब्लम आई उस राइड से आने के बाद। और फिर तो भाई गाइस जब हम राइड से आए तो ना एक प्रॉब्लम मेरे को इंजन में कल फेस हुई। कल ना एक्चुअली आज संडे वैसे एक्चुअली राइड पे जाना था, लेकिन मैंने सोचा कि कल सैटरडे की थोड़ा गाड़ी का चेन ल्यूब करा लूँ, तो वो कराने गया था। तो टायर पंचर था, वो कराया, और इंजन के ना यहाँ से कहीं से आवाज़ आ रही है, ख्याल से इससे आया ये सब। तो भाई ये दिक्कत अपनी बाइक के अंदर क्यों आ रही मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। ये जो नॉइस है ना, पता नहीं, जैसे कोई नट बोल्ट ढीला होता है ना, वैसी सी नॉइस है। एंड जैसी ही मैं कल गया ना, कल जैसे मैं निकला, मेरे को था कि भाई मैं बाइक का थोड़ा ल्यूब करा लूँ, क्योंकि 500 किलोमीटर हो गए। देखो भाई 900 किलोमीटर ऑलमोस्ट हो गए, और 350 किलोमीटर में अपनी बाइक का वो हुआ था, क्या नाम, सर्विस। तो तब वो हुई थी चेन ल्यूब। तो बस वही सीन था कि अपनी चेन ल्यूब तो हर 500 किलोमीटर में होनी चाहिए। तो मैं जैसे ही निकला ना, सबसे पहला तो मैंने देखा टायर पंचर। भाई मैंने हवा भरी और अपना क्या नाम फटाफट पंचर लगवाया। फिर ना वो आवाज़ आ रही थी, तभी मैंने सोचा यार चेन के कारण ही ये आवाज़ आ रही है शायद, तो मैं चेन ल्यूब करा लेता हूँ। पूरा मार्केट घुमा, कहीं नहीं, बड़ी मुश्किल से एक जगह जाके चेन ल्यूब हुई, अच्छे से चेन ल्यूब कराई। फिर भी जब मैं वापस घर आया ना, तो ये आवाज़ आ रही थी, एंड इससे मेरे को इतना मतलब रात को नींद नहीं आई ना, रात की नींदें उड़ गई इसके बाद मेरी कि भाई मेरी बाइक को क्या हो गया। और ऐसा भी नहीं राइड पे कहीं बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीम कुछ ये वो किया हो, भाई बाइक बनी एक्सट्रीम के लिए ही है, लेकिन स्टिल पता नहीं क्या हुआ है। अब दिखाएंगे, मैंने ऑनलाइन सर्च तो किया है क्या प्रॉब्लम है, देखते हैं। प्लस गाइस हम शेड्यूल में टाइट हैं, क्योंकि हम लोगों की 2 बजे की है जॉन विक 4 की मूवी टिकट्स, कार्तिक के साथ जा रहे हैं। एंड अभी 12 बज रहे हैं, तो शोरूम फटाफट पहुंचा जाए, शोरूम में दिखाएंगे, देखते हैं शोरूम क्या होगा, क्या कहेंगे। वारंटी के अंदर है बाइक अभी तो अपनी, होप सो ठीक हो जाए, फिंगर्स क्रॉस। बाकी अभी मयंक सर तो है नहीं शोरूम, 1-2 महीनों से आ नहीं रहे, शायद तबीयत ख़राब है, तो देखते हैं कौन मदद कराता है अभी। बाकी तुम लोग मेरे को ये ज़रूर बताना कि तुम लोगों को संडे राइड की वीडियो कैसी लगी। मोस्ट प्रॉब्ली वो 2 पार्ट में आने वाली है, या 2 पार्ट में आ चुकी होगी अभी तक। तो क्या नाम, कैसी लगी बताना, क्योंकि मुझे तो बहुत मज़ा आया। और आज का फुल ऑन प्लान था कि भाई वापस राइड पे जाया जाएगा ये वो, लेकिन जो बाइक का सीन हुआ तो उसके बाद थोड़ा सा ना टेंशन हो गई। तो मैंने कहा मैं सबसे पहले शोरूम लेके जाऊँगा, कल ही शोरूम लेके चला जाता मैं, लेकिन कल क्या था एक्चुअली सैटरडे एंड सारे शोरूम एंड वर्कशॉप्स बंद होती हैं। देखो भाई, जो कि मैंने असेसमेंट किए हैं ऑनलाइन लोगों की प्रॉब्लम्स देख के, तो उसके मुताबिक या तो चेन टेंशनर है वो ख़राब है, या तो फिर तो कोई मेजर प्रॉब्लम है इंजन की, या कोई नट बोल्ट ढीला है। तो जो भी है देखते हैं, होप सो बहुत से चेन टेंशनर की हो, जो कि चेंज हो जाएगा इन वारंटी। देखते हैं यार, पता है जब किसी बाइकर के साथ ऐसा होता है ना, उसकी रात की नींदें उड़ जाती हैं। और भाई मेरे को बहुत अजीब सा लग रहा था, क्या हो गया मेरी बाइक को, ये वो नई बाइक है, अभी पहली लॉन्ग राइड पे गया हूँ, वो भी 150 किलोमीटर 160 किलोमीटर की पहाड़ की थी, लेकिन स्टिल। और पता है जब मैंने उस टाइम तुम लोगों को वीडियो में दिखाया ना, उस टाइम जो आवाज़ थी वो काफ़ी कम थी स्टार्ट में इंजन के पास से, लेकिन अब ना ज़्यादा हो गई है। जैसे जैसे चलाते हैं ना, वैसे वैसे ज़्यादा बढ़ने लग जाती है ये आवाज़। अब मेरे को ना बाइक लिटरली चलाते हुए जाम की आवाज़ के साथ, हॉर्न वॉर्न सबकी आवाज़ के साथ भी वो आवाज़ सुनाई दे रही है। जैसी RPM हाई होते हैं वो आवाज़ तेज़ होती जाती है, अभी भी हो रही है, आ रही है, मतलब एक डिस्टिंक्ट साउंड है जो अलग से सुन पा रहा हूँ मैं। भगवान बस ठीक हो जाए फटाफट, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। और ये आ गया अपना KTM का शोरूम, यहाँ से लेफ़्ट लेंगे। अरे यार ये तब से मेरे आगे ही चल रहा है क्या, ये दूसरा है। भीड़ ना हो, भीड़ ना हो, भीड़ ना हो, भीड़ ना हो। कैसे हो रवि भैया? मेरे को लगाई था कि आने वाले होंगे। हाँ बस, हाँ लगाता हूँ, पता नहीं क्या हो गया, आवाज़ आ रही इंजन से। हाँ
भैया इंजन में से ना आवाज़ आ रही, जैसे कोई नट ढीला नहीं हो जाता, वैसी सी आ रही है। 900 किलोमीटर भी नहीं चली अभी तो। ये देखो, न्यूट्रल पर डालना। यहाँ के देखो, या चेन टेंशनर की आवाज़ है, पता नहीं किसकी है, यहाँ से आ रही, रेफ करने पे आ रही। तो भैया टेस्ट करने गए हैं, देखते हैं क्या होता है। तो है थोड़ा हीट होने के बाद थोड़ा साउंड चेंज होता होगा। हीट होने के बाद नहीं, वैसे तो होता ही नहीं था। अभी लास्ट में जब राइड पे गया था, मैं कनातल तक गया था, उसके बाद से आवाज़ आनी शुरू, उससे पहले नहीं आती थी आवाज़। और इंजन के आराम नीचे बैठ के सुनना ना, इंजन के पास से वहीं आएगी, चेन टेंशनर के पास से आवाज़ आती है। गर्म होने के बाद थोड़ा साउंड चेंज होता है 390 250 लेकिन होने के बाद बहुत बार कितनी बार गर्म हुई, लगाओ लेकिन गर्म हो रही हो। लेकिन अभी घर से यहाँ तक आने में भी चेंज हो गई, पहले नहीं होती थी। मैं कितनी बार आया हूँ। अभी तो फिलहाल मुझे नॉर्मल लग रहा है। एक बार आप नीचे आवाज़ सुनो, एक बार ना स्टैंड पे लगा के, हीट हो गई ना, यहाँ से आवाज़ सुनना, देखना ऐसा लगेगा कोई नट बोल्ट ढीला या तो कुछ है, यहाँ आवाज़ सुनना। कोई दिक्कत नहीं, इसी चलाओ आप। पक्का नहीं। चेन टेंशनर की तो कोई बात नहीं ना। मुझे लग रहा था चेन, आप अब थोड़ा 650 में सुनना, बुलेट हाँ। 350 है, हाँ। सुनना आवाज़। और वो एक मेरे टक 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 की नहीं, जैसे कोई नट लूज है उसकी आवाज़ है या तो। 390 में नॉर्मल है, 250 390 में नॉर्मल आवाज़ है। हाँ नहीं, मुझे क्या बोला। स्टार्ट होने के बाद वो तिगनी स्पीड से घूमता है, एक नॉर्मल घूमना हाँ हाँ हाँ, और 3 गुना घूमना। वो साउंड करेगा हैं। मत वालो ओके है सर। हाँ, क्योंकि आप अगर उस चीज़ को नोटिस करोगे तो आपको लगेगा साउंड आ रही है। हाँ मुझे लग रहा है, चलाते हुए ज़्यादा लग रहा है। लगेगा क्योंकि अभी नहीं है नॉर्मल आवाज़ है। अच्छा ठीक है, अगर ये आवाज़ बढ़ेगी फिर। 2 साल की तो वारंटी है ही ना, क्यों टेंशन में आ रहे हो? क्यों आ रहे हो टेंशन में? हाँ वो बात है, 2 साल की है, क्या दिक्कत है? मतलब लॉन्ग राइड पे जा सकते हैं ना, कोई दिक्कत तो नहीं। ठीक है फिर। सर्विस करा दी पहले? सर्विस तो पहले हो चुकी, कितने में? 350? 350 में। कल चेन लूप करवाई मैंने बाहर से, कल शोरूम बंद था। करा करोगे। हाँ बाहर 500 किलोमीटर बाद। ऐसा तो ना रास्ते खराब है, हाँ। धूल वाले हैं, ओपन चेन होती है, ड्राइव हो जाएगी तो बहुत साउंड करेगी। बाहर 500 किलोमीटर में कर लेनी चाहिए ना। हाँ, ठीक है अगर आप 10 वाले में जा रहे तो मैं 250 में उठूँगा। अगर 10 वाले रोडों में जा रहे तो 250 में कर दूँगा। ठीक है। वो ड्राई रहेगा तो चेन सेट उतना ही जल्दी रन आउट होता है। हाँ रन आउट होता है। तो अब कौन सा कराना चाहिए, मॉड्यूल का ही? तो लगा लो, ओब्वियस लगा लो, बेटर है। कैस्ट्रॉल का लगा लूँ? क्या कैस्ट्रॉल के बारे में मुझे ज़्यादा इतना जानकारी नहीं है, मगर मोटूल हो गया आपका, ओके हो गया, तो कंपनी रिकमेंड करती है। अच्छा, चेन क्लीनिंग किसी से भी कर लूँ और ल्यूब दूसरा यूज़ कर? क्लीनिंग पेट्रोल से बचता है। पेट्रोल से नहीं, मतलब कैस्ट्रॉल का चेन क्लीनर था और ल्यूब उसका था मॉड्यूल का, चलेगा? चलेगा उसमें। ठीक। और अगर कोई कह रहा था मैं, मारने के बाद ना तुम मानेगा कम से कम 2 साल साइकिल मतलब रुकना चाहिए, थोड़ा सा सूख जाए। साइकिल क्या होता है कि क्लीनर मारा, हाँ हाँ साफ किया, हाँ उसके बाद लूप मार दिया हाँ, और चलती है। नहीं 5-10 मिनट रुक के ही चला था मैं बस। ठीक है, थोड़ा सा सूख जाता है वरना मिट्टी और चिपकेगी। ठीक है भैया, यही टेंशन थी आज सुबह में, इसलिए गया नहीं राइड पे। मैंने कहा भाई ये आवाज़ कर रही, कुछ गड़बड़ ना हो जाए बस। ठीक है फिर। क्योंकि हीट होने के बाद थोड़ा आवाज़ चेंज होती है। और कुछ जैसे ज़्यादा चल जाती है तो थोड़ी सिस्टम भी खुलता है, कहते हैं। साइलेंसर की आवाज़ भी चेंज हो गई। तो आदमी ऑफिस की बात है, भगाएगा यार। हाँ वो तो है ही है। 390 है तो हाँ। किसी भगाएगा, वो भगाएंगे ही। 50-60 पे नहीं चल पाएगा। वरना अगर ऐसी आवाज़ आती है तो चेन टेंशनर के कारण ही आती है ना ज़्यादातर, फिर किस कारण होती है? देखो अभी तो फिलहाल ऐसी कोई आवाज़ है ही नहीं, साफ कह रहे हो। ठीक है ठीक है। अगर एक्सीडेंट हो तो 3 से 4 गुना घूम रही है, हाँ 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 हाँ, तो थोड़ा तो करेगा।
ठीक। टायर लगा होता हाँ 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 है, एडजस्टेबल होता है, ठीक उससे करके चलता है। ठीक उसका काम ही एडजस्ट करने का है। ठीक है। अब संतुष्टि हो गई वरना मेरे को लग रहा था भाई कुछ तो गड़बड़ हो गई। चलो गर्म होने के बाद थोड़ा साउंड चेंज होती है, तो आपको लगा होगा उसमें इस समय ज़्यादा हीट। नहीं, जैसे मैं राइड पे गया तो राइड पे ऑफ रोड था बहुत, आते हुए तो कोई प्रॉब्लम नहीं, उस दिन कुछ नहीं हुई। फिर कल मैंने निकाली की। इसमें आप चलोगे तो क्लच गियर का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करता है, हाँ है ना, तो गाड़ी बहुत जल्दी हीट होती है। बहुत जल्दी हीट होती है। बहुत जल्दी। अच्छा, इसके अंदर ऑटो ब्लिपर भी अप शिफ्ट डाउन शिफ्ट हम उसके क्विक शिफ्टर से कर सकते हैं, तो ऐसा तो नहीं इंजन डैमेज होगा? नहीं, क्विक तो यार मेरे पास हाईवे में इस्तेमाल ज़्यादा होता है, जो आदमी इस्तेमाल करता है हाँ, हाईवे पे ही ज़्यादा इस्तेमाल करता है। ना। अब आप करोगे अगर ऑफ रोड में, हाँ। तो बार-बार बंद होगी गाड़ी। बंद नहीं होने की टेंशन, वैसे इंजन तो डैमेज नहीं होगा ना? नहीं, इंजन डैमेज बस गाड़ी ठीक। बार-बार बंद होती है, क्योंकि अब मैं हल्का सा भी पाँव लग गया हाँ तो शायद खुल जाएगा, बंद कर देगा। हाँ बहुत ही बात वो तो ठीक। भाई ऑफ रोड में आदमी धक्के लग रहा हाँ, है, हाँ। कि हल्का सा टच होगा हाँ तो तो उसको शायद मिला गेट चेंज कर हाँ वो फटाफट कर देगा, वो तो है। डाउन कर देगा। मैंने इसको पंचर लगवाया और क्या नाम चेन लूप करवाई, उसके बाद से आवाज़ आनी शुरू। मैं टेंशन में कहा क्या हो गया नई बाइक में। और इसके अंदर हम चाहे तो वो उसका लग जाता है क्या डिस्प्ले एडवेंचर का? नहीं लगता यार, यही पंगा है, इसमें नेविगेशन नहीं है ना, नहीं लगता। वो नहीं होगा क्योंकि वायरिंग हो गया, हर चीज़ बहुत डिफरेंट है ना। नेविगेशन नहीं है इसके अंदर, बाकी सब है। चलो भैया, थैंक यू। फिर थैंक यू भैया। तो भाई भैया भी बहुत अच्छे थे, भैया ने अच्छे से समझा दिया तुम लोगों के सामने जो हुआ ठीक है। तो सब प्रॉब्लम क्लियर हो गई। यही थी यार चीज़, सिर्फ जो डर लग रहा था ना, एट लास्ट जो अपना पंगा था वो क्लियर हो चुका है। तो कोई बाइक में प्रॉब्लम नहीं है। उन्होंने यही कहा थोड़ा थोड़ा जैसे आप बाइक चलाओगे तो इंजन के अंदर साउंड आनी शुरू होगी। मतलब जैसे जैसे इंजन खुलता है ना, कहते हैं 1000 किलोमीटर 100 किलोमीटर 1000 किलोमीटर में जाके इंजन थोड़ा खुलता है, तो वो हुआ है, इंजन थोड़ा खुला है, तो वो उसकी आवाज़ है, वो कह रहे हैं। अब मैं जैसे वही बात हो गई, मैंने नोटिस करनी शुरू करी, तो मैं जितना जितना नोटिस करता जाऊँगा उतना होता जाएगा। पता नहीं क्या ही है यार, अब वहम नहीं पालेंगे, वहम पालेंगे तो फिर बार बार यही लगेगा। जैसे अभी भी थोड़ा थोड़ा लग रहा है मेरे को, लेकिन 2 साल की वारंटी है, क्या ही टेंशन। मैंने ला के दिखा भी दी, अब जो होगा देखा जाएगा। बाकी मैं सोच रहा हूँ एक ऊपर का राउंड मार के आए जिससे टेस्ट हो जाए, ठीक है। तो टेस्ट थोड़ा बहुत करके देखते हैं। देखो भाई, नॉट गोना लाए, मुझे अभी भी साउंड आ रही है, ठीक है। पर्सनली मुझे आ रही है, मैं पता नहीं ज़्यादा ध्यान दे रहा हूँ क्या दे रहा हूँ, मुझे आ रही है। एंड मैं तुम लोगों को भी सुनाता हूँ, रुको यार दोबारा सुनाता हूँ तुम लोगों को। एंड न्यूट्रल डाल दें, ये देखो। यहाँ से आ रही है, ज़रा सी आवाज़ है अभी ये, मतलब है, लेकिन पता नहीं तुम लोगों को आ रही या नहीं आ रही यार, लेकिन मुझे आ रही है। एंड यही प्रॉब्लम है, अब पता नहीं क्या कर सकते हैं। तुम लोगों को तो दिखा दी, 2 साल की वारंटी है यार बाइक पे, देखते हैं क्या होता है। कुछ होगा तो यही लोग देंगे वारंटी। तो अभी मैं सोच रहा हूँ घर चलते हैं, 12:30 हो चुके हैं, 2 बजे का शो है अपना, ठीक है। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस व्लॉग गाइस। तुम्हें कुछ तो इन्फॉर्मेटिव इस व्लॉग में मिला ही होगा, जैसे कि ये जो आवाज़ है ये किसके कारण आती है, ठीक है। अब हमें तो मना कर दिया गया, लेकिन देखते हैं आगे इन फ्यूचर अगर थोड़ी सी आवाज़ बढ़ेगी फिर तो पक्का हम चेंज कराएंगे ही कराएंगे जो भी प्रॉब्लम है, ठीक है। तो भाई थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस व्लॉग गाइस, ठीक है। आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। We about to turn it up.